दोस्तों आज ये लड़का इस प्लास्टिक की बकेट से कुछ ऐसी चीज बनाने वाला है जिसे आपने आज से पहले कभी भी नहीं देखा होगा, और ये लास्ट में कुछ ऐसी चीज बना देता है जिसे देख मेरे भी होश उड़ जाते हैं। बस आप कुछ देर रुक जाओ, आपको खुद पे खुद ही पता चल जाएगा। वैसे अगर आपको पता है कि ये लड़का क्या बना रहा है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और अगर नहीं पता तो चलिए मैं ही आपको बता देता हूँ। लेकिन उस शानदार चीज को देखने से पहले आप मुझे अपना छोटा भाई समझकर इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना। दोस्तों फाइनली ये लड़का उस बकेट की मदद से और सीमेंट की मदद से एक बहुत ही सुंदर टेबल बना रहा होता है जो दिखने में बहुत ही सुंदर लग रही होती है।